ये वाली आवाज जाएगी क्या? जाएगी? अरे बच्चे तो समझेंगे हम कर रहे हैं पॉम। बेटा उसको बोला आवाज थोड़ी अच्छी निकाली। हाँ बेटा आवाज आ रही है क्या ऐसी कुछ? पर है ड्रिलिंग हो रही है ऊपर। हाँ गड़बड़ मत समझिएगा बेटा, माइक थोड़ा तेज है। हाँ माइक थोड़ा तेज है तो आवाज पकड़ लेता है, ठीक है। हाँ ड्रिलिंग का आवाज आ रहा है ना, हाँ तो ड्रिलिंग का हाँ बहुत सही। चलिए इन द फिगर शोन आफ्टर, हाँ ठीक है। अरे दादा रे दादा, आज की नई शुरुआत में पहुंचो। इन द फिगर शोन बाय सीएस। अरे यार क्या करें, फोकस करने नहीं दे रहा यार, एक मिनट रुक जाओ यार। भाई क्या हो रहा है ये? हाँ कोशिश कर रहे हैं उसको रोकने की, ठीक है। हाँ